ऐसे क्यों बोल रही है? तुम्हारे पास ऐसा 20 है, कार खरीदो पहले। अच्छा सुनो यार, मसाला चाहिए हैं? मैं तुम्हें हाँ। देगी मिर्च देता हूँ जिससे तुम्हें छींक नहीं आएगी। कैसे? देखो जी, आप देगी मिर्च खाओगे आपका पेट खराब हो जाएगा। अब पेट खराब होगा तो छींक थोड़ी ना मारोगे तड़का लगा के। एक मिनट, तुम्हें वो याद कर रहा था, वो कौन बेटा? वेंटिलेटर। हाँ सच में, ये इतना कमजोर बुढ़ा हो गया ना, ये तो अपनी किडनी और लीवर को स्टेपलर से मार कर रखता है ताकि छींको तो बिखरे ना। देखिए, हम बहुत दूर से आए हैं आपसे मसाला खरीदने। कहाँ से आए हो तड़का लगा के? बुल्गारिया। बुल्गारिया से?